दोस्तों अगर आपका फ़ोन पुराना हो गया, स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है, ना के बराबर स्पीकर से आवाज़ आ रहा है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आप वाले में करने के बाद स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम्स हैं सारे प्रॉब्लम आप ठीक कर सकते हैं। स्पीकर का साउंड बढ़ा सकते हैं, डीजे जैसा आपको आवाज़ सुनने को मिलेगा और स्पीकर में जो पहले प्रॉब्लम हो रहा था यह प्रॉब्लम नहीं होगा और आपके फ़ोन का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा। अगर आप जानना चाहते हैं वो सेटिंग है क्या जिससे आप करके अपने वाले में स्पीकर प्रॉब्लम ठीक कर सकें, स्पीकर का साउंड बढ़ा सकें, वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक ज़रूर से देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको फ्री ऑफ लगे, फ्री ऑफ से कुछ भी सीखने को मिलता है ज़रूर से फ्री ऑफ ही लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। भाई दोस्तों मैं आपको साथ चाहता हूँ कैसे आप अपने फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम ठीक करेंगे अगर स्पीकर से आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है। इसलिए आपको अपने मोबाइल में सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आइए, नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन है सिस्टम सेटिंग या फिर आपको एडिशनल सेटिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिस्टम सेटिंग सिलेक्ट करना है, इसके अंदर ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी। अगर आपको ऑप्शन नहीं मिला अपने वाले में सर्च कर लीजिए एक्सेसिबिलिटी, फिर ये ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर ऑप्शन है हियरिंग सिलेक्ट करना है, इसके अंदर देखिए ऑप्शन है मोनो ऑडियो, ये सेटिंग यहाँ पर ऑफ होगा। तो ये सेटिंग आपको ऑन करना है, इससे ये होगा स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम्स हैं सारे प्रॉब्लम स्पीकर के अंदर फिक्स हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। ठीक है, अब कैसे आप स्पीकर का आवाज़ साउंड बढ़ाएंगे, बूस्ट करेंगे, इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा। ये सेटिंग यहाँ पर क्लोज कर दीजिए। एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर के अंदर आना है, सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ पर सर्च कर लीजिए वॉल्यूम बूस्टर। सबसे ऊपर आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिलेगा वॉल्यूम बूस्टर, सिलेक्ट करना है और ये ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। अगर मैं आपको रेटिंग दिखाऊं, देखिए 4.3 की रेटिंग है, 50 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं, यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, ऐप ओपन करना है, फुल स्क्रीन के अंदर यह ऐप ओपन नहीं होता है, नीचे इस तरीके से छोटे से साइज में ओपन होगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये देखिए फुल स्क्रीन में यह ओपन नहीं होता है। फिर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है, सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर ऑप्शन है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है और इससे आपको यहाँ पर 60% पर रखना है। अगर आप ज़्यादा करोगे ऐसे में स्पीकर डैमेज हो सकता है, ख़राब हो सकता है। 60% आपको करना है, फिर यहाँ से बैक करना है। नीचे ऑप्शन है वॉल्यूम, इससे आप फुल रख सकते हो, ये फ़ोन का वॉल्यूम है। ठीक है, आप इससे कम ज़्यादा यहाँ से कर सकती हो। फिर नीचे ऑप्शन है बूस्ट और यहाँ से स्पीकर का आवाज़ बूस्ट होता है। क्या करना है आपको, सबसे पहले इसे 20% पर आपको रखना है। ठीक है, 20% करने के बाद अपने फ़ोन में एक म्यूज़िक प्ले करके सुनिए और देखना आवाज़ कई गुना तक बढ़ जाएगा। अगर आपको तब भी लग रहा है यहाँ पर आवाज़ कम आ रहा है तो आप इसे 30% कीजिए। ठीक है, 30% करने के बाद फिर से म्यूज़िक प्ले करके आपको सुनना है और आपको तब भी लग रहा है कम, आपको डायरेक्ट इसे फुल नहीं करना है, 60% नहीं करना है, नहीं तो स्पीकर ख़राब हो सकता है। इसे यहाँ पर क्या करना है आपको 40% करना है। ठीक है, अब देखना है यहाँ पर स्पीकर का आवाज़ कई गुना तक बढ़ जाएगा और आपको और ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत भी नहीं होगा। ठीक है, आपको यहाँ पर डायरेक्ट इसे फुल नहीं करना है। अगर आपको लग रहा है 40% के अंदर अभी कम आवाज़ आ रहा है स्पीकर से, तब आप इसे 60% कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा इसे 40 से 50% के अंदर आपको रखना है, फुल नहीं करना है। तो देखना यहाँ पर 300 गुना तक आवाज़ बढ़ जाएगा आपके फ़ोन का स्पीकर का और फ़ोन का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं, स्पीकर का आवाज़ बढ़ा सकते हैं। अगर आपको फ्री ऑफ चलेगा, फ्री ऑफ से कुछ भी सीखने को मिला हो ज़रूर से फ्री ऑफ ही लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।